हेलो एवरीवन। सो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं हार्ट साउंड के बारे में। ये बेसिकली 4 टाइप्स के होते हैं, ठीक है। और कार्डिक साइकिल के दौरान ये साउंड प्रोड्यूस किए जाते हैं और हम लोग इसे स्टेथोस्कोप के द्वारा सुन सकते हैं। तो जो पहला साउंड है जो कि लप डप और लब डप साउंड प्रोड्यूस करता है, ये क्यों होता है? बेसिकली जब ए बी नोट्स जो ए बी वॉल्स होती हैं जो वो जब क्लोज़ होता है बिफोर द बिगनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, तब ये लब डप साउंड हमें सुनाई देता है, ठीक है। और जो ये जो लब डप साउंड होता है, इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो बहुत ज़्यादा लो पिच्ड होता है। और जो फर्स्ट साउंड है उसकी फ्रीक्वेंसी 30 to 80 पर सेकेंड होती है और इसका ड्यूरेशन अप्रॉक्स 0.05 सेकेंड का होता है। जो हमारी सेकेंड साउंड है जिसे डप साउंड कहते हैं, और ये हाई पिच साउंड प्रोड्यूस करता है और इसकी फ्रीक्वेंसी अराउंड 150 to 200 पर सेकेंड होती है। एंड जो ये डप साउंड है उसकी ड्यूरेशन लब डप साउंड से शॉर्ट होती है, जो कि 0.025 सेकेंड का होता है केवल। और ये जब सेमिनुलर वॉल्स जो होती हैं क्लोज होती हैं तब ये साउंड डप साउंड प्रोड्यूस होता है। जो थर्ड और फोर्थ साउंड है उसे हम लोग स्टेथोस्कोप के द्वारा नहीं सुन सकते। इसके लिए एक डिवाइस होता है जिसे हम लोग कहते हैं फोनोकार्डियोग्राम, जो कि एक तरह से डिटेक्ट करता है दोनों साउंड्स को, ठीक है। और जो थर्ड साउंड है वो तब प्रोड्यूस होता है जब रैपिड फिलिंग होती है वेंट्रिकल्स की, जिस वजह से कार्डिक वॉल्स में वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है। उसी वाइब्रेशन को हम लोग फोनोकार्डियोग्राम के द्वारा सुन सकते हैं, ठीक है। और जो फोर्थ साउंड है वो आर्टियल सिस्टोल होता है, तब ये फोर्थ साउंड हमें सुनाई देता है। और इन दोनों की बहुत ज़्यादा लो फ्रीक्वेंसी होता है और एम्पलीट्यूड, ओके। थैंक यू। इफ़ यू लाइक माई वीडियो, प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।